हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रिलेटेड टू बर्ड्स एंड एनिमल्स। चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, विच इज द स्मॉलेस्ट बर्ड इन द वर्ल्ड? ऑप्शंस हैं हमिंग बर्ड, स्पैरो, फिंच, किंगफिशर। तो इसका आंसर है हमिंग बर्ड। आप पिक्चर में भी देख सकते हैं आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच इज द लार्जेस्ट बर्ड इन द वर्ल्ड? ऑप्शंस हैं एल्बेट्रॉस, ऑस्ट्रिच, ईगल, फ्लेमिंगो। इसका आंसर है ऑस्ट्रिच। नेक्स्ट क्वेश्चन, विच इज द लार्जेस्ट एनिमल इन द वर्ल्ड? ऑप्शंस हैं अफ्रीकन एलिफेंट, ब्लू व्हेल, ग्रेट व्हाइट शार्क, जिराफ। इसका आंसर है ब्लू व्हेल। नेक्स्ट क्वेश्चन, विच इज द टॉलेस्ट एनिमल इन द वर्ल्ड? ऑप्शंस हैं एलिफेंट, जिराफ, कैमल, आउल। इसका आंसर है जिराफ। Next question, which of the following is a mammal? Crocodile, penguin, dolphin, ostrich। तो इसका आंसर है dolphin। Next question, which is the largest land animal in the world? Options हैं rhinoceros, African elephant, hippopotamus, giraffe। तो इसका आंसर है African elephant। Next question, amphibians can live in, options हैं only water, only land, both land and water, air। इसका आंसर है both land and water। Next question, which of the following is an amphibian? Options हैं lizard, frog, turtle, snake। इसका right answer है frog। Next question, with what is the primary method fishes use to breathe? Options हैं skin absorption, lungs, gills, spiracles। तो इसका राइट आंसर है गिल्स। लास्ट क्वेश्चन है हमारा, विच ऑफ द फॉलोइंग एनिमल्स ले एग्स? ऑप्शंस है कैंगारू, पेंगुइन, रैबिट, रैट। तो इसका राइट आंसर है पेंगुइन। इसी के साथ हमारे 10 क्वेश्चंस पूरे होते हैं। आप इस वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।